चुड़ैल कमरे में आई और वो चुड़ैल वो रात याद करने लगी जब उसने इस कमरे में फांसी लगाई थी। और वो उस टाइम को याद करने लगी जब इस कमरे में वो लटक रही थी पंखे के ऊपर। वो ढूंढ रही थी अपने कातिलों को जो कि उनको लगातार परेशान कर रहे थे जब वो यहाँ रहती थी। और फिर उसका पति कमरे में जैसे ही दाखिल हुआ वैसे ही उस चुड़ैल को बहुत ही गुस्सा आया। और देखिए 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 ध्यान से देखिए, उसने अपने पल्लू से रोशनी निकल रही थी उसके दरवाजा खोल रहा था। देखिए रोशनी, देखिए रोशनी, देखिए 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 ये देखिए लाल रंग की रोशनी। वो देखिए जादुई पल्लू था उसका। उसने अपने घूंघट में अपने पति को समेटने की कोशिश करी। शायद वो पति को अपने साथ ले जाना चाहती थी। और फिर पति डर कर नीचे भाग गया और वो चुड़ैल लगातार उसका दरवाजे पर इंतज़ार करती रही। और फिर एक ऐसी घटना हुई जिससे आपके रोंगटे तक खड़े हो जाएंगे। और फिर क्या हुआ, एक दिन उसका पति फिर से कमरे में आया। 2 दिन तक उस चुड़ैल ने उस कमरे में इंतज़ार किया अपने पति का। और जैसे ही उसका पति उस कमरे में आता है, वो जैसे ही कमरे में आता है फिर से वो अपना वही जादुई घूंघट सामने करती है। और फिर जो हुआ वो ऐसा था कि वो देखिए उसके लगातार, ये देखिए चेहरा पूरा जला हुआ था, सिर्फ हड्डियां थी उसके। वो कब्र से निकल के आई थी। और फिर वो यही लगातार कह रही थी, मुझे अपने पति को भी अपने कब्र में ले जाना है साथ में, मैं साथ में रहना चाहती हूँ उसके। और पति कोशिश यही कर रहा था कि मुझे ये पकड़े ना, क्योंकि वो पति दूसरी शादी करना चाहता था। और वो चुड़ैल अपने पति को ले जाना चाहती थी पर पति जाना नहीं चाहता था। ये डेली रोजाना धीरे धीरे उसके पति ने वो कमरा छोड़ दिया। और फिर क्या हुआ, उस पति ने दूसरी शादी कर ली। और जैसे ही उस पति ने दूसरी शादी करी, फिर उस चुड़ैल को और भी ज़्यादा गुस्सा आया, क्योंकि तभी से उसके दिमाग में आया कि मेरी सौतन इस घर में आ चुकी है, जो कि चुड़ैल की सौतन थी। और उसके पति को लगातार इंतज़ार करती रही। एक दिन की बात है, देखिए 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 वो 10 जून का दिन था। पति फिर से उसी पुराने कमरे में आता है जहाँ पर उसकी पत्नी ने फांसी लगाई थी। और फिर उसके पति ने